I used to give my son regular cough syrups until I found this. फाइनल एग्जाम्स के टाइम मेरे बेटे को जोर की खांसी हो गई थी। मैंने वही यूजुअल सिरप दिया। खांसी तो बेटर हुई, पर इट मेड हिम एक्सट्रीमली स्लीपी। थक भी गया था और पढ़ाई में मन भी नहीं लग रहा था। तभी मेरी सिस्टर ने रेकमेंड किया अमृत तुलसी कफ सिरप, पूरी तरह आयुर्वेदिक, नॉन ड्राउजी और बच्चों के लिए बिल्कुल सेफ। अमृत तुलसी कफ सिरप 10 से भी ज्यादा जड़ी बूटियों से बना है और खांसी के साथ साथ ये बच्चों की बॉडी में नेचुरल तरीके से इम्यूनिटी बूस्ट करने में भी मदद करता है। दिस सिरप इज फॉर ऑल एजेस। घर के बच्चों से लेकर बड़ों तक हर कोई इसे यूज कर सकता है। ये पूरी तरह अल्कोहल फ्री और नॉन एडिक्टिव है एंड बिलीव मी, इससे नींद तो बिल्कुल भी नहीं आएगी। अब खांसी के इलाज में कोई समझौता नहीं। अमृत तुलसी कफ सिरप नॉन ड्राउजी, आयुर्वेदिक और हर माँ का भरोसेमंद साथी। तो आज ही ट्राई कीजिए और रिजल्ट देखिए।